एक बार इसका वर्ड पावर और देख लीजिए। ओपेरा हाउस शायद आप जानते ही होंगे, नाटक घर। प्रोहिबिट मतलब होता है मना करना। पीजेंट किसान होते हैं। स्नीज छींकना होता है। स्नीज मतलब जैसे यहां बार बार इस वर्ड का यूज भी किया गया है, स्नीज मतलब छींकना। एम्ब्रेस्ड का मतलब होता है शर्मिंदा। विप का मतलब होता है पहुंचना। ग्लेंस का मतलब होता है देखना। लेकिन ये क्या होता है, टू लुक क्विकली एट समथिंग, एकदम से किसी को देखना, उसे ग्लेंस कहते हैं। मट्टर का मतलब क्या होता है, बड़बड़ाना। अब एक वर्ड जो होता है वो डिसग्रेसफुल यानी भद्दा, अपमानजनक। अपोलोगाइज का मतलब होता है माफी मांगना। और जो ट्विच होता है, जैसे यहां निचले होठ को दबाने के लिए आया था, तो ये एक अनकंट्रोल्ड मूवमेंट होता है। ऐसे ही कोई मूवमेंट इस पे नियंत्रण नहीं हो तो उसको ट्विच बोलते हैं। इडियोटिकली मूर्खता से। मेलाइस जो होती है वो द्वेष होता है। रिजियोर सेट समबडीज माइंड एट रेस्ट, यानी समझाना समझ लीजिए, भरोसा दिलाना। पिटिशनर मुवक्किल होता है, याचिकाकर्ता भी कह सकते हैं आप इसे। इंटेरोगेट होता है पूछताछ करना। स्पेटर होता है छिड़कना। मरमर भी बड़बड़ाना होता है। रिपेंटेंस पश्चाताप होता है। मम्मल बुदबुदाना, धीमे धीमे किसी बात को कहना। क्वैक, क्वैक का मतलब क्या होता है, अचानक पूरा तमतमा जाना। अगर ये अर्थ क्वैक होता है तो इसे भूकंप कहने लगते हैं। पृथ्वी का तमतमा जाना तो वह भूकंप हो जाता है, पूरा हिल जाना। हॉरिफाइड मतलब भयभीत। क्रॉल का मतलब होता है रेंगना, वैसे यहां धीमे धीमे चलने के लिए लगाया है। और पेमेंट का मतलब होता है पैदल रास्ता, जिसे आप फुटपाथ भी कहते हैं। तो बस ये कुछ वर्ड मीनिंग थे। इसके बाद पहले इसके क्वेश्चन आंसर्स कर लीजिए, और फिर ये जो चीजें हैं वो आपको कुछ एक दो क्वेश्चन में और वर्ड आ जाएंगे तो वहां से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। फिर उसके बाद आप इन्हें बड़ी आसानी से तैयार कर पाएंगे। क्वेश्चन भी इसके ज्यादा नहीं है। ए पार्ट में आपके 7 है और बी पार्ट में मात्र 3 क्वेश्चन है। चलिए ये देखिए आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्वेश्चन इसके बहुत इजी है। तो पहला क्वेश्चन है आपका कि हु वॉज चर्बियाकॉफ। अब यहां देखिए, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब आपको वॉज वर्ब के बाद मेन वर्ब नहीं मिलता तो ऐसी कंडीशन में आप वॉज वर्ब की हिंदी करेंगे था, थी, थे। तो वॉज जो होगा वो था और थी हो जाएगा, वर जो होगा वो थे हो जाएगा। ठीक है। जैसे यहां आदमी के लिए है कि हु वाज चर्बियाकॉफ। चर्बियाकॉफ कौन था? तो यहां आपको कुछ ज्यादा याद नहीं करना, केवल एक वर्ड याद करना है, अ माइनर ऑफिशियल, एक छोटा अधिकारी था। केवल इतना याद करना है, जो कि आपको चैप्टर से भी क्लियर हो गया होगा कि चर्बियाकॉफ कौन था। कि चर्बियाकॉफ एक छोटा अधिकारी था, क्योंकि जनरल विजलॉफ जो थे वो बड़े अधिकारी थे, हालांकि वो इनके डिपार्टमेंट के नहीं थे। और जो चर्बियाकॉफ था वो एक छोटा अधिकारी था। उसने बाद में कहा भी था कि शायद ये नहीं जानते एक छोटा आदमी क्या सोचता है। तो चर्बियाकॉफ कौन था? कि चर्बियाकॉफ वाज अ माइनर ऑफिशियल, एक छोटा अधिकारी था। इसके बाद दूसरा देखिए क्वेश्चन के व्हाट वाज चर्बियाकॉफ डूइंग। अब यहां आपको वॉज के बाद मिला है डूइंग, यानी मुख्य क्रिया में आईएनजी मिल रहा है, तो ये पास्ट कंटिन्यूअस हो गया। तब आप हिंदी करेंगे रहा था, रही थी, रहे थे। तो चर्बियाकॉफ क्या कर रहा था? इन द ओपेरा हाउस, नाटक घर। ओपेरा हाउस मीन्स नाटक घर। तो ओपेरा हाउस में निश्चित रूप से नाटक देख रहा होगा। तो आप लिखेंगे व्हाट वाज चर्बियाकॉफ डूइंग। डूइंग पूछा है क्या कर रहा था, आप लिखेंगे कि ही वॉज वॉचिंग। वॉच का मतलब होता है देखना। ही वॉज वॉचिंग, कि वो वॉच कर रहा था, देख रहा था किसको? ओपेरा हाउस में था तो ओपेरा को। तो ए फेमस ओपेरा, एक प्रसिद्ध नाटक।
तो ही वॉज वॉचिंग, वो देख रहा था, ए फेमस ओपेरा, एक प्रसिद्ध नाटक, इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में। ठीक है, दोनों ही क्वेश्चन बिल्कुल इजी है। पहला तो हु वाज चर्बियाकॉफ, चर्बियाकॉफ कौन था, तो इसका आंसर आपको बिल्कुल इजी देना है, अ माइनर ऑफिशियल। दूसरा पूछा है कि व्हाट वाज चर्बियाकॉफ डूइंग, चर्बियाकॉफ क्या कर रहा था इन द ओपेरा हाउस, तो आप उत्तर दे देंगे कि ही वॉज वॉचिंग, कि वो देख रहा था ए फेमस ओपेरा, एक प्रसिद्ध नाटक, इन द ओपेरा हाउस। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर का जो क्वेश्चन है, व्हाट हैपन्ड, क्या हुआ या क्या घटना घटी इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में। तो यह भी आपको पता है कि ओपेरा हाउस में चर्बियाकॉफ ने एक आदमी के ऊपर छींक दिया था, एक बूढ़े आदमी के ऊपर। तो चर्बियाकॉफ यानी ओपेरा हाउस में क्या घटना घटी, व्हाट हैपेंड, क्या घटित हुआ, क्या घटना घटी इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में। तो इसको भी बड़ा सिंपल आंसर है कि इन द ओपेरा हाउस, के ओपेरा हाउस में चर्बियाकॉफ ने सडनली स्नीज्ड, अचानक से छींक दिया। देखिए छींकने का काम तो सडनली ही होता है, कोई ऐसा तो होता नहीं कि प्लानिंग करके भी कोई छींक दे। तो जो छींकने का काम है वो सडनली ही होता है। तो आप लिख देंगे कि इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में चर्बियाकॉफ सडनली स्नीज्ड, चर्बियाकॉफ ने एकाएक छींक दिया, ऑन एन ओल्ड मैन, ऑन मतलब पर, एन ओल्ड मैन एक बूढ़े आदमी के ऊपर। तो ओपेरा हाउस में चर्बियाकॉफ ने एक बूढ़े आदमी के ऊपर छींक दिया। तीनों क्वेश्चन हो गए। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका ये है कि हु वाज चर्बियाकॉफ, चर्बियाकॉफ कौन था, आप कह देंगे चर्बियाकॉफ वाज अ माइनर ऑफिशियल, एक छोटा अधिकारी था। व्हाट वाज चर्बियाकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में क्या कर रहा था, तो ही वॉज वॉचिंग, वो देख रहा था, ए फेमस ओपेरा, एक प्रसिद्ध नाटक, इन द ओपेरा हाउस। तीसरा क्वेश्चन है व्हाट हैपेंड, क्या घटित हो गया, क्या घटना घट गई इन द ओपेरा हाउस। तो आप लिख देंगे कि इन द ओपेरा हाउस चर्बियाकॉफ अचानक से छींक दिया, सडनली स्नीज्ड, सडनली स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैन, एक बूढ़े आदमी के ऊपर। इसके बाद देखिए आपका जो फोर्थ क्वेश्चन है, वाई डिड चर्बियाकॉफ फील असेम्ड। तो फील मतलब महसूस करना, और डिड मतलब पास्ट इंडेफिनिट, और वाई मतलब क्यों। तो चर्बियाकॉफ ने क्यों फील किया, फील को पास्ट में ले जाएंगे। तो एक तो यह होगा कि चर्बियाकॉफ क्यों फील करता था, ताथा तीथी तेथे ले जाएंगे। लेकिन ताथा तीथी तेथे लगाने से वो काम आदतन ऐसा महसूस होता है कि यह आदतन होता है, जबकि ये एक बार के काम है। कि चर्बियाकॉफ ने क्यों फील किया, असेम्ड का मतलब शर्मसार, शर्मिंदगी क्यों महसूस की, यानी चर्बियाकॉफ शर्मिंदा क्यों हुआ। वाई डिड चर्बियाकॉफ फील असेम्ड, फील असेम्ड का मतलब होता है शर्मिंदा होना। अब देखिए क्वेश्चन में डिड लगा है, तो मेन वर्ब जो होगी आपको उसकी सेकंड फॉर्म करना पड़ेगा। तो ही फील असेम्ड का हो जाएगा ही फेल्ट असेम्ड, कि वह शर्मिंदा हुआ, बिकॉज क्योंकि उसने छींक दिया, ही स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड। तो किस बात के ऊपर वो शर्मिंदा हुआ था, छींकना कोई अपराध नहीं है, जैसा कि चैप्टर में भी लिखा था, पॉलिटिशियन स्नीज, पीजेंट स्नीज, यानी हर कोई छींकता है, और हेड ऑफ द पुलिस स्नीज, सब छींकते हैं। लेकिन चर्बियाकॉफ अपने छींकने के बाद शर्म महसूस क्यों की, तो क्योंकि चर्बियाकॉफ ने छींक दिया ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड, एक बूढ़े आदमी के सर पे, इसलिए शर्म महसूस हुई।
बिकॉज ही स्नीज्ड, क्योंकि उसने छींक दिया ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड, एक बूढ़े आदमी के सिर पे। सिटिंग, जो बैठा हुआ था, इन फ्रंट ऑफ हिम, उसके सामने। समझ में आया कि नहीं? तो उसके सामने बैठे हुए एक आदमी के ऊपर छींक दिया, इसलिए शर्म महसूस हुई। तो किस वजह से चर्वियाकॉफ को फील असेम्ड हुआ? वाई डिड चर्वियाकॉफ फील असेम्ड, कि चर्वियाकॉफ को शर्मिंदगी महसूस क्यों हुई? तो आप फील असेम्ड का कर देंगे फेल्ट असेम्ड, कि चर्वियाकॉफ फेल्ट असेम्ड। और शॉर्ट करें तो चर्वियाकॉफ लड़का है, लड़के को आप ही लिख सकते हैं। ही फेल्ट असेम्ड, कि उसने शर्मिंदगी महसूस की, उसे शर्म महसूस हुई, बिकॉज, क्योंकि। ही स्नीज्ड, उसने छींक दिया, कहां? ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड, ओल्ड मैन बूढ़े आदमी के हेड, सिर पे, और वो भी सामने बैठकर। सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम, ठीक है, सिटिंग बैठकर, इन फ्रंट ऑफ हिम, उसके सामने। तो उसके सामने बैठकर उसके ऊपर छींक दिया, इसलिए उसे शर्म महसूस हुई। क्लियर? तो ये आपके चारों का आंसर हो गए। आंसर और क्वेश्चन दोनों ही बहुत इजी हैं। एक बार चारों को फिर से देखिए। हु वॉज चर्वियाकॉफ, चर्वियाकॉफ कौन था? तो चर्वियाकॉफ वॉज अ माइनर ऑफिशियल, कि चर्वियाकॉफ एक छोटा अधिकारी था। दूसरा है व्हाट वाज चर्वियाकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में क्या कर रहा था? तो नाटक देख रहा होगा। चर्वियाकॉफ वॉज वॉचिंग, चर्वियाकॉफ देख रहा था ए फेमस ओपेरा, एक प्रसिद्ध नाटक, इन द ओपेरा हाउस। तीसरा है व्हाट हैपेंड इन द ओपेरा हाउस, के ओपेरा हाउस में क्या घटना घटी थी? तो ओपेरा हाउस में चर्वियाकॉफ ने छींक दिया था। तो इन द ओपेरा हाउस चर्वियाकॉफ ने सडनली स्नीज्ड, अचानक से छींक दिया, ऑन एन ओल्ड मैन, एक बूढ़े आदमी के ऊपर। अगला है व्हाई डिड चर्वियाकॉफ फील असेम्ड, कि चर्वियाकॉफ को शर्मिंदगी महसूस क्यों हुई? तो ही फेल्ट असेम्ड, उसे शर्म महसूस हुई, बिकॉज ही स्नीज्ड, क्योंकि उसने छींक दिया ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड। यहां आपको लगाना है कि उसने बूढ़े आदमी के सिर पे छींक दिया, इसलिए शर्म महसूस हुई, वो भी सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम। ठीक है, चलिए इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 5। हु वॉज द पर्सन, हु वॉज द पर्सन, व्यक्ति कौन था, ऑन हुम, जिसके ऊपर चर्वियाकॉफ स्नीज्ड, चर्वियाकॉफ ने छींका। तो यहां आपको बताना है कि वो व्यक्ति कौन था जिसके ऊपर चर्वियाकॉफ ने छींक दिया। तो इसका आंसर भी बड़ा इजी है। नाम शायद आपको याद हो ही गया होगा, जनरल ब्रिजलॉफ थे, एक अधिकारी थे हाईवे डिपार्टमेंट के। तो वो पूरी बात आपको लिखनी है। जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज, जनरल ब्रिजलॉफ थे, तो हु के प्लेस पे ये आदमी रख देना है। जैसे इसमें पूछा है कि हु वॉज द पर्सन, व्यक्ति कौन था, आप कहेंगे जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज, ये पूरा उठा करके हु के प्लेस पे रख दीजिए, फिर आगे लिख दीजिए वॉज द पर्सन ऑन हुम चर्वियाकॉफ स्नीज्ड, कि ये वो व्यक्ति थे जिनके ऊपर चर्वियाकॉफ ने छींक दिया। तो चर्वियाकॉफ ने जिसके ऊपर छींका वो व्यक्ति कौन था? कि जनरल ब्रिजलॉफ था, ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज, हाईवे डिपार्टमेंट का आदमी था ये। तो इसको लिख करके आप लिख देंगे कि वॉज द पर्सन, ये वो व्यक्ति था। देखिए जब भी कभी क्वेश्चन आपका हु से होता है तो आपको आंसर में हु के प्लेस पे उस व्यक्ति का नाम लिखना होता है केवल। जैसे हुआ चर्वियाकॉफ, चर्वियाकॉफ कौन था? तो चर्वियाकॉफ वॉज अ माइनर ऑफिशियल, या अ माइनर ऑफिशियल वॉज चर्वियाकॉफ। लेकिन चूंकि यहां चर्वियाकॉफ का पूछा है इसलिए अपन ने इसको ऐसे करके लिख देंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा कि चर्वियाकॉफ वॉज अ माइनर ऑफिशियल। ऐसे यहां पूछा है कि हु वाज द पर्सन ऑन हुम चर्वियाकॉफ स्नीज्ड, वो व्यक्ति कौन था जिसके ऊपर चर्वियाकॉफ ने छींक दिया। तो वो व्यक्ति कौन था? कि जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज,
वॉज द पर्सन ऑन हुम चर्वियाकॉफ स्नीज्ड, कि ये वो व्यक्ति था जिसके ऊपर चर्वियाकॉफ ने छींक दिया। क्लियर? चलिए एक बार सारे आंसर फिर से देख लीजिए कि हु वॉज चर्वियाकॉफ, चर्वियाकॉफ कौन था। बिल्कुल सिंपल सा आंसर दे देंगे कि चर्वियाकॉफ वॉज अ माइनर ऑफिशियल। दूसरा पूछा है व्हाट वॉज चर्वियाकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस, क्या कर रहा था? तो ओपेरा हाउस में निश्चित रूप से ओपेरा देख रहा था, तो ही वॉज वॉचिंग ए फेमस ओपेरा इन द ओपेरा हाउस। व्हाट हैपेंड इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में क्या घटना घटी कि चर्वियाकॉफ ने एक बूढ़े आदमी पर छींक दिया। तो इन द ओपेरा हाउस चर्वियाकॉफ सडनली स्नीज्ड, अचानक से छींक दिया, ऑन एन ओल्ड मैन। अगला है व्हाई डिड चर्वियाकॉफ फील असेम्ड, चर्वियाकॉफ शर्मिंदा क्यों हुए? क्योंकि बूढ़े आदमी के सिर पे छींक दिया। तो ही फेल्ट असेम्ड बिकॉज ही स्नीज्ड, उसने छींक दिया ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड। सामने बैठकर अगर आप किसी के इसके ऊपर ही छींक देंगे तो थोड़ा बुरा लगेगा। तो ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड और सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम। ठीक है। अगला हु वाज द पर्सन ऑन हुम चर्वियाकॉफ स्नीज्ड, वो व्यक्ति कौन था जिसके ऊपर चर्वियाकॉफ ने छींक दिया? तो आप इसका नाम ले दें जनरल विजिलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज। बस लिख करके फिर पूरा क्वेश्चन लिख दीजिए कि वॉज द पर्सन ऑन हुम चर्वियाकॉफ स्नीज्ड। बस ये आपके 5 आंसर्स हो गए, 5 क्वेश्चन हो गए। इसके बाद देखिए आपका जो 6th क्वेश्चन है,